नाजरीन, जैसे कि मैं सुबह घर से निकला था तकरीबन 5:30 बजे और फाइनली मैं पहुंच आया हूँ मेन बाज़ार आईपिया में। तो पहले उस पर मैं खड़ा हूँ इस टाइम, और ये देख सकते हैं आज सुबह का टाइम है। गाड़ियाँ अभी जैसे नहीं निकली बाहर, तो ये भी नीचे खड़ी है, ये हमारा छोटा है और इस पर अभी थोड़ी देर में ये निकलेगा। तो इस टाइम हम इधर आगे हैं, मैं पहुँच जाऊँ पुल पे और आपको आगे से भी दिखाते हैं। देखिए आप इस टाइम सुबह का टाइम है, दुकानें सारी बंद हैं। ये देखें आप, इस टाइम ये सूरत हाल है, बिल्कुल अभी कोई भी नहीं आया, बाज़ार खाली है क्योंकि सुबह का फजर का टाइम है, मॉर्निंग का। तो मैं भी जैसे निकल गया हूँ गाड़ी की तरफ, तो थोड़ी देर बाद आपसे मिलते हैं। ये अपनी गाड़ी के पास पहुँचा तो आपको फिर उधर भी दिखाऊँगा, उधर के नज़ारे भी दिखाऊँगा। रास्ते में आते साथ मेरे आगे कुत्ता भी आ गया है, ये देखें मुझे देखकर वो इस तरह भागा है जिस तरह मैं उसको मारूँगा या और कुछ। वो मुझे देख अब खड़ा हुआ है रास्ते में। मैं मेन बाज़ार आईपिया से निकल चुका हूँ, आगे जा रहा हूँ मैं रैली की तरफ। इस टाइम आप सब मेरे साथ रहें तो मैं आपको इंशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत जगह दिखाऊंगा। लेकिन आज जो है हमारे एपिसोड छोटा रहेगा क्योंकि अभी मैं इलाहाबाद जा रहा हूँ, तो शायद ही हम कुछ देख पाएँ या कुछ कर पाएँ। ये देखें आप, सामने बॉयज़ हाई स्कूल है जो कि माशाल्लाह से तालीमी लिहाज से पिछले कई सालों से बहुत ही बेहतर जा रहा है, अच्छा रिजल्ट दे रहे हैं और टॉप पे जा रहे हैं। हाल ही में यहाँ पर 2-3 पोजीशनें भी आई हैं, टॉपर रहे हैं बच्चे इसके मीरपुर बोर्ड के। ये देखें सुबह का टाइम है और कुत्ते नाले में फ्रेश हो रहे हैं, पानी पी रहे हैं। ये देखें आप, माशाल्लाह से ये बहुत ही ज़्यादा पानी है इस नाले में, और इस टाइम ये नाला इतना तो नहीं है लेकिन फिर भी हम यही कहेंगे बहुत पानी है। हाई स्कूल जो है ये दो नालों के दरमियान है। इस टाइम चूँकि मैं चल रहा हूँ तो मोबाइल थोड़ा सा हिल रहा है ना, लेकिन हमें अपना सफ़र भी साथ साथ जारी रखना है और आपको भी दिखाने हैं नज़ारे जिधर जिधर हम जा रहे हैं, हम कुछ खा रहे हैं। ये रास्ते हैं इधर माशाल्लाह बहुत खूबसूरत लग रहे हैं, हरियाली है हर तरफ, घास कटाई भी चल रही है साथ साथ, और सब कुछ हो रहा है जनाब गांव में। और इस टाइम देखें ये सुबह का टाइम, लोग भी जाग रहे हैं घरों में। और ये देखें आप, सड़क की हालत इंतहाई ख़राब हो गई है क्योंकि ये बहुत अर्सा पहले पुख्ता की गई थी मजबूती से, लेकिन वक्त के साथ साथ ये भी अब सीधा हो गई है और ये बिल्कुल टूट गई है, देखें आप। तो फाइनली मैं इधर पहुंच के मैंने देखी है अपनी गाड़ी, जिसपे अभी मैंने सरवाइव करना है, इलाहाबाद के लिए जाना है, सफ़र करना है। ये देखें आप, 2 बसें खड़ी हैं, इसमें पीछे वाली जो खड़ी है तो इसमें मैंने जाना है। ये देखें आप, ये जो वाइट कलर जिसमें शामिल है उसमें जाना है हमने। तो मैं इस टाइम जा रहा हूँ, रास्ते में तकरीबन 2 मिनट में बस के पास पहुँच जाऊँगा। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में। जज़ाक